अज एक बहुत ही मंदभागी घटना वापरी है। बीसी कैनेडा के सिख जगत की नामवर शख्सियत भाई रिपुदमन सिंह मलिक जी की सवेरे पंजाबियों के गढ़ सरी शहर में गोली मार के हत्या कर दी गई है। यह मंदभागी घटना सवेरे 9:30 बजे 128 स्ट्रीट के 8200 ब्लॉक मलिक जी के कारोबारी दफ्तर के एन नेड़े वापरी। सूचना मिलते ही पुलिस तक घटना स्थान पर पहुंच गई थे। जख्मी हालत विच पए सरदार मलिक जी नूं मुढ़ली डॉक्टरी सहायता देन दा यतन किया, पर अफसोस एम्बूलेंस नूं आउंदे आउंदे 20 तों 25 मिनट लग गए, जो कि असल विच उन्हां दी मौत दा कारण बने ते अफसोस उन्हां दी मौके ते ही मौत हो गई। पुलिस दे मुताबक यह मिथके कीती गई शूटिंग है ते इस घटना तों थोड़ी देर बाद कथित कातल वल्लों वरती गई शक्की कार 82 एवन्यू दे 12000 ब्लॉक विच अग दी लपेट विच आई वेखी गई। जांच अजे मुढ़ले पड़ाव विच है ते पुलिस शक्की हमलावर ते उन्हां वल्लों वरती गई दूजी कार दी भाल भी कर रही है। गोलीबारी तों तुरंत बाद मौके ते पहुंचे साडे चढ़दी कला टाइम टीवी दे पत्रकार ओंकार सिंह ने की जानकारी सांझी कीती है, आओ सुनदे हां। सरदार दीपू रमन सिंह मलिक जो कि एयर इंडिया बॉम्बिंग कांड दे विच 1985 दे विच नाम दर्ज होए सी ना, ते बहुत गंभीर हमला होया है। यह हमला उन्हां दे जो अपना बिजनेस जो पापोलिन करके उन्हां दी एक शॉप सी उस वेयरहाउस दे विच जिथे कपड़े दा उन्हां दा वेयरहाउस है उस दे विच ओह अपने काम ते पहुंचे। काम ते पहुंचण तों बाद थोड़ा टाइम बाद ही अराउंड 9:30 हमलावर जो कि अपने मुँह ते कपड़ा बन्निया होया सीगा ते हाथ विच 2 हथियार लै के उन्हां दे स्टोर च पहुंचिया। ते इह स्टोर सरी दे 128 स्ट्रीट अते 82 एवन्यू ते स्थित हैगा। इस स्टोर दे विच जदों ਉਹ ਹਮਲਾਵਰ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਹਮਲਾਵਰ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਸਾਰ ਅੰਧਾਧੁੰਦ ਫਾਇਰਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਸਿੱਟੇ ਵਜੋਂ ਰਿਪੁਦਮਨ ਸਿੰਘ ਮਲਿਕ ਆਪਣੇ ਸਟੋਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੋ ਸਰੀ ਪੁਲਿਸ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਉਸ ਹਮਲੇ ਦੀ ਛਾਣਬੀਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਮਲਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਕਿਸ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਹੋਇਆ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਕਥਿਤ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤਾਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜੋ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਾਰਨ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਰਦਾਰ ਰਿਪੁਦਮਨ ਸਿੰਘ ਮਲਿਕ ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਕਾਫੀ ਇੱਥੇ ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਰੂਪ ਆਏ ਹਨ ਅਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਹਨ ਮੋਸਟ ਉਹਨਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸਰੂਪ ਆਏ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੀ ਹੈਲਪ ਦੇ ਕਾਰਨ ਹੀ ਆਏ ਹਨ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਸਰੂਪ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਮੰਗਵਾਏ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਅਤੇ ਉਹ ਸਰੂਪ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਭੇਜੇ ਗਏ। ਸੋ ਜਿੱਥੇ ਖਾਲਸਾ ਸਕੂਲ ਅਤੇ ਖਾਲਸਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਫਾਊਂਡਰ ਅਤੇ ਮੇਨ ਸੰਚਾਲਕ ਸਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੀ ਵੇਅਰਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਮੌਤ ਦੇ ਘਾਟ ਉਤਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਜੋ ਮੌਕਾ ਹੈ ਇਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਅਤੇ ਸਗੇ ਸੰਬੰਧੀ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਕਾਫੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਸੋ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਮੌਤ ਦਾ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਤਲ ਦਾ ਕਾਰਨ ਨਹੀਂ ਜਾਣਿਆ ਗਿਆ, ਬਟ ਜੋ ਰਿਪੋਰਟ ਹੈ ਜੋ ਸਰਚ ਹੈ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਾਣੀ ਤੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖੀ ਜੀਵਨ ਦੀ ਮਹਿਕ ਨੂੰ ਖੰਡਾਉਣ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਰਿਪੁਦਮਨ ਸਿੰਘ ਮਲਿਕ ਖਾਲਸਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਬਾਨੀ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਨ 1986 ਵਿੱਚ ਖਾਲਸਾ ਸਕੂਲਾਂ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਸਮੇਂ BC ਵਿੱਚ 3 ਖਾਲਸਾ ਸਕੂਲ ਨਿਰੰਤਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਤਨਾਮ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸੁਸਾਇਟੀ ਆਫ BC ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਉਹ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ। ਉਹ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਪੁੰਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਵਿਰਸੇ ਤੇ ਵਿਰਾਸਤ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜੋੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿੱਤੇ ਕਾਰਜ ਸਦਾ ਸੁਨਹਿਰੇ ਅੱਖਰਾਂ ਨਾਲ ਲਿਖੇ ਜਾਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ੋਕਮਈ ਚਲਾਣੇ ਤੇ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀਆਂ ਉੱਘੀਆਂ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਕ ਸੰਦੇਸ਼ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹਰਿਦਰਸ਼ਨ ਮੈਮੋਰੀਅਲ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਟਰੱਸਟ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਰੂਹੇ ਰਵਾਂ ਸਰਦਾਰ ਜੈਤੇਗ ਸਿੰਘ ਅਨੰਤ ਨੇ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰੋਇਆ, ਆਓ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਸਮੁੱਚੇ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਔਰ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਸੂਬਾ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੇ ਲਈ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਭਰਿਆ ਔਰ ਬੜਾ ਅਫਸੋਸਨਾਕ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਨਾਮਵਰ ਸਿੱਖ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਭਾਈ ਰਿਪੁਦਮਨ ਸਿੰਘ ਮਲਿਕ ਨੂੰ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ
9:26 से 128 स्टेट दे 8200 ब्लॉक दे विच किसी अनपछाते हथियारियां ने गोलियां मार के उन्हां दा कतल कर दिता गया। 75 वरियां दे मलक वो अपने आप च एक बड़ी वड्डी संस्था सन जिन्हां ने सन 1986 दे विच खालसा क्रैडिट यूनियन की स्थापना की जिहड़ी नॉर्थ अमेरिका दे विच सिखां दे इको एक जिहड़ी एक बैंक है जिहदे 16,000 तो उत्ते उहदे मैंबर्स ने। और ये जिहड़ा बैंक है और 5-6 शहरां दे विच उहदियां वख-वख ब्रांचां ने। और यही रिपदमन सिंह मलक सन जिन्हां ने 1986 विच ही खालसा स्कूल की स्थापना की। और जिदी इस वक्त खालसा स्कूल दी 3 ब्रांचा ने और खालसा स्कूल दे विच हजारा बच्चों अपने विरसे ते विरासत नाल रिपदमन सिंह मलक ने जोड़िया। रिपदमन सिंह मलक बाणी ते बाणे गुरु ग्रंथ ते गुरु पंथ नूं समर्पित सन और एक परोपकारी सुभा दे और बड़ी हलीमी निमता निमानता दे पुंज सन। और विद्या दा जो उन्होंने प्रसार किया इस सारे सूबे दे विच जिन्हों सुनहरे अखरां च लिखा जाएगा। बच्चों दे विच अपने विरसे ते विरासत दी जिहड़ी महक रिपदमन सिंह मलक ने खड़ाई जिहदे विच सिख इतिहास सिख दर्शन और बच्चों च गुरबाणी और सिखी दे जिहड़े संस्कार पैदा किए इहदे च उहनां दा बड़ा वड्डा योगदान है। रिपदमन सिंह मलक ने सिख कौम दे लई जिहड़े भी कार्ज किए ने वह जिहड़ियां भी अपनियां मिट पैड़ां छड्डियां ने उहनां नूं आउण वाले समें च सदा याद किया जाएगा। जो कुछ भी ये घटना वापरी है इहदी जिन्ने भी सख्त शब्दों में इहदी निंदा की जाए वह थोड़ी होएगी। तुहाडे किसी नाल मतभेद हो सकते हैं मगर मतभेद का भाव यह नहीं कि तुसीं उहनूं गोली का शिकार बना दिओ। अज मलक की डैथ ते समुचा सिख जगत उहदे अफसोस दे विच डुब्बिया होया है। रिपदमन सिंह मलक दीआं बनाईआं जिहड़ीआं इंस्टीट्यूशनस ने जिन्हें सिखी का परचम उच्चा किया है सानू पूरी आस है कि उहदा समुचा परिवार उहदे सहयोगी उहदे ट्रस्टी और होर जिन्ने भी साथी बैठे ने वह उस दे विरसे ते विरासत नू सदा निरंतर जारी रखणगे तां कि सिखी दी महक सदा लोकां च खंडाई जाए और असी अपने विरसे ते विरासत दी तर्जमानी कर सकीए। मैं अज उहनां दी इस बेवक्त मौत ते उहनां दी 75 साल की उम्र सी 1947 दे विच फिरोजपुर दे विच पैदा होए सन। अज उहनां दी इस बेवक्त मौत ते मैं उहनां दे समुचे परिवार नाल अपना अफसोस जाहर करदा और उहनां नूं पाणा मनण दा बल गुरु प्रदान करे तां जो ਉਹ ਭਵਿੱਖ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਰਾਸਤ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਰ ਸਕਣ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮੁੱਚੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਦਿਹਾੜੇ 'ਤੇ ਦੁੱਖ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਹ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਦੂਰ ਅੰਦੇਸ਼ੀ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 7 ਸਮੁੰਦਰੋਂ ਪਾਰ ਖਾਲਸਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਯੂਨੀਅਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਅਥਾਹ ਪ੍ਰੇਮ ਅਤੇ ਦਰਦ ਸੀ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਅਨੇਕਾਂ ਸਿੱਖ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਸਫਲਤਾਪੂਰਵਕ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਦਾ ਢਾਲ ਬਣ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਕੀਤੀ ਤੇ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਨੂੰ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਕੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪਰਉਪਕਾਰ ਹੀ ਕਮਾਇਆ। ਜਿੱਥੇ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਨੂੰ ਕਦੇ ਨਾ ਪੂਰਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਘਾਟਾ ਪੈ ਚੁੱਕਿਆ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਰਦਾਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਰਦੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਨੇੜਤਾ ਸੀ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਇਸ ਵੇਲੇ
सोग विच है ते उन्हां नूं भी कदे ना पूरा होण वाला घाटा पै चुकिया है। सो वाहिगुरु परिवार नूं भाणा मन्नण दा बल बख्शण ते उन्हां नूं अपने चरणां दे विच थां देण। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सरदार पदमन सिंह और उनके चराने का पता लगा, मन में बड़ी तकलीफ हुई है। मैं एक गल समझ नहीं आई कि पंथ दुखियों वालों ये जड़ा कारा किया गया, इस पिछे की वजह सी, कुछ समझ नहीं आ रही सी। मैनू तो एक बहुत किसी नाल वैर विरोध रखने वाला शख्सियत नहीं सी दिखते। किसी ने कोई गल कही है, सत बचन कह के मन लिया। बेशक गुरु ग्रंथ साहब जी दी पीड़ा छापण संबंधी उत्थे गल चली सी, उन्होंने कहा जी उत्थे कम होना चाहिए, महाराज के स्वरूप सारे मिलने चाहिए। पर यह नहीं है कि किन सेवा देनी है श्रोमणी कमेटी ने, किनू नहीं देनी। यह जी शख्सियत का जाना कौम के लिए बहुत वड्डा नुकसान होया, और आने वाले समय च मैं नहीं समझ भी ये घाटा किवें पूरा होएगा। मैं समुचे परिवार प्रति अपनी हमदर्दी प्रकट करता, तो उस काल प्रके अरदास करता कि इस नेक रूह नूं अपने चरणा च नवाज बख्शन और परिवार नूं भाणा मन्नण दा बल बख्शन। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। बहुत ही दर्दनाक और अफसोस वाली खबर सरदार रिपू दमन सिंह मलिक उन्हां नूं जिस तरीके दे नाल कल एसेसिनेट किया गया, और इहो जिहे शख्स जिन्हें हमेशा मानवता की सेवा की गल की, और लगातार पिछले कई सालों तो कई दहाकों तो कैनेडा की धरती के उत्ते रह के जिहड़े इत्थों इमीग्रेंट्स जाते सी उन्हां दी सहायता करनी आ। पहला हिस्सा सिख जिन्हें खालसा क्रैडिट बैंक जिहड़ा उत्थे बनाया आ कैनेडा दे विच, उहदे विच और जिथे उन्हां बहुत वड्डा रोल सी, नाल जिहड़े खालसा स्कूल उत्थे बनाए गए जिथे बच्चों उत्थे गुरमत दे नाल जोड़िया जांदा है। ऐसे शख्स नू अचानक एफ ओ जी मौत आ जानी, उन्हां नू एसेसिनेट करना, मैं समझदा बहुत वड्डी शर्मनाक गल है, और उन्हां लोगों लई जिन्हां ने इस वारदात नू अंजाम दिता। एफ ओ जी शख्स जिन्हें पिछले कई सालों तो कौम दीआं सेवा कीतीआं, कौम दा दर्द उन्हां दे दिलां च रहा, फिरोजपुर तो रहण वाले, और जिस तरीके दे नाल 1985 दे विच उन्हां दा नाम जुड़िया, कनिष्का जिहड़ा बंब कांड होया सी हवाई जहाज दा, उहदे विच नाम जुड़न तो बाद कैनेडा दी कोर्ट ने तकरीबन 150 मिलियन डॉलर खर्च के उन्हां दे इस केस दे उत्ते उन्होंने इस उत्तों बरी किया गया, और उस तो बाद 2005 जो बरी हुई, और अज 2022 दे विच उन्हां नू एसेसिनेट करके ये जिहड़ा शर्मनाक हादसा होया, मैं समझदा कि बहुत वड्डा घाट कौम नू हुई है उन्हां दे जान नाल। एफ ओ दे शख्स जिहड़े गुरमत विचारां वाले और गुरु नू प्यार करन वाले और गुरु दे सिखा दा नू संभालन वाले एफ ओ दे शख्स दा जाना समुची कौम लई इक दर्दनाक गल है। चढ़दी कला टाइम टीवी ब्यूरो रिपोर्ट।